हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। तो गाइस आज की इस न्यू वीडियो में आपको बताएंगे कि टाइप राइटिंग जो लोग करते हैं, जो लोग कीबोर्ड चलाते हैं, तो गाइस उनको हाथ उनका बैठता नहीं है, वो बड़े स्लो लिखते हैं कि इनको फास्ट लिखना होता है। बट वो रोज़ प्रैक्टिस भी करते हैं गाइस, फिर उनका फास्ट नहीं होता। तो गाइस वो इसलिए फास्ट नहीं होता क्योंकि वो किसी मतलब कि एकदम सीक्वेंस के हिसाब से नहीं करते। जैसे कि बस जो लिख लिया, नाम लिख लिया, कट फटाफट का, ऐसे नहीं गाइस। पूरा आपको इंस्ट्रक्शन पता होना चाहिए गाइस, ये यूज़ कैसे होती है। तो गाइस इस बुक का सर इसे कहते हैं टाइप राइटिंग इंस्ट्रक्शन बुक है ये एक। तो गाइस इसमें जो भी लिखा है गाइस, वो अगर आप पूरा लिख लेंगे अपने लैपटॉप के अंदर, रेगुलर है गाइस, डे बाई डे है, तो वैसे आप लिख लेंगे तो गाइस आपका हाथ पक्का बैठ जाएगा, आपकी स्पीड हो जाएगी टाइप राइटिंग की, उनसे भी फास्ट आप लिखने लगेंगे। देखिए गाइस, तो ये मैंने गाइस परचेज़ की थी, 60 रुपीज़ की परचेज़ की थी मैंने बुक। नहीं गाइस, टाइप राइटिंग बुक कहते हैं। तो गाइस इसको एकदम इजी स्टेप्स हैं, तो इजी वे में समझाऊंगा आपको सारा आज मैं। ये देखिए, इसका फर्स्ट लेसन है गाइस, ये रहा। ये गाइस, ये लिखा फर्स्ट लेसन गाइडलाइन होम की। ये गाइस 4 3 गाइस, ये फोर्थ फिंगर, 3 फिंगर 2 1, फिर लेफ्ट हैंड की गाइस 4 3 2 एंड 1 गाइस, दोनों हाथ पे रखना है। तो गाइस ऐसे पहले A S D F फिर G फिर F, फिर ऐसे ही पहले सेमी L K J H एंड J। गैस ये ऐसे गैस सिंपल तरीके से होते हैं गैस। गैस ये सारे हैं गैस, हम आपको प्रैक्टिकल बताएंगे कि कैसे गैस लेसन बाय लेसन है। गैस एक लेसन कम से कम गैस आपको 15 डेज 10 डेज गैस करना चाहिए। गैस 1 वीक तो गैस करना ही चाहिए। उससे गैस आपकी पहले फर्स्ट रो में बैठेगी, देन ये देखिए सेकंड लेसन, थर्ड लाइन में तब बैठेगी QWERT। गैस ये देखिए, फिर थर्ड लेसन में Z वाली लाइन बैठेगी हाथ में। इस बाद में आपको गैस फोर्थ लाइन जो गैस सबसे ऊपर वाली होती है, वो उसमें बैठेगी हाथ आपका आगे जाके। ये देखिए गाइस, एक्सरसाइज नंबर 12। फिर गाइस ABCDEFG गई सारे आपको सीखने हैं। उसके बाद गाइस उल्टा YZYXWVUT गैस यहाँ से। फिर गाइस 14 टाइप द फ्लोइंग वर्ड्स 10 टाइम्स गैस, इनको गैस इनका सबसे ज़्यादा यूज़ होता है लाइफ में। देखिए गाइस काफ़ी आपको दिख जाएंगे इसमें क्वेश्चन, काफ़ी सारे नंबर लिखे हैं इसमें। देखिए गाइस 16 नंबर्स, ये देखिए गाइस नंबर्स। एक्स नंबर 17 गैस, ये देखिए नेम्स, नाम कुछ भी गैस, ये सब सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। देखिए गाइस उसके बाद ये देखिए गाइस सारे इसमें कोई जितना भी लिखा हुआ सारा, अगर आप इसमें डेली एक एक पेज भी आपने रोज़ किया ना, मतलब कि पहले 1 मंथ के लिए आपको ये पूरी बुक है होती है। 1 मंथ आपने इस बुक को प्रैक्टिस करनी है। 1 मंथ की बुक से गाइस ये आपको सारा सीखना है। उसके बाद गाइस ये लास्ट पेज आता है, ये देखिए 57 है गाइस। आपने पूरा पैरा लिखना है बिना कीबोर्ड को देख के। अगर आपने लिख लिया तो गाइस आप पूरा सक्सेसफुल है, कीबोर्ड के बादशाह बंदे से कोई रोक नहीं सकता। तो गाइस हम आपको प्रैक्टिकल वीडियो ला के देंगे बाद में इसका। तो गाइस थैंक यू फॉर वॉचिंग अवर वीडियो, लाइक एंड सब्सक्राइब टू अवर चैनल। थैंक यू एंड लव यू एंड बाय बाय टू ऑल।